हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड को अनबॉक्स करेंगे और इसका फुल रिव्यू करेंगे। इस मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड के अंदर कौन कौन से ऑप्शन है, इसकी क्वालिटी कैसी है और इसकी प्राइस क्या है, वो सब कुछ हम आपको वीडियो में बताएंगे। मेरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको इस कीबोर्ड के बारे में तमाम मालूमात हासिल हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का बॉक्स आपके सामने है। सबसे पहले बात करते हैं इसके मॉडल नंबर की। यहाँ पर आप देखें Q200 इसका मॉडल नंबर है। ये मेड इन चाइना है, चाइना की कंपनी का है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये बॉक्स की दूसरी साइड है, यहाँ के ऊपर भी आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर लिखा है और चाइनीज़ में डिटेल दी हुई है। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की इंटरनल साइड पे पैकिंग है, आप देख सकते हैं कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त पैकिंग की हुई है। ये कीबोर्ड है, इसको हमने अब अनबॉक्स किया आपके सामने। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड Q200 का फ्रंट लुक आपके सामने है, आप देख सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। वेट भी इसका अच्छा खासा है। टोटल मैकेनिकल है। ये आपके सामने ग्रे कलर में है। ये टोटल जो इसके ऊपर है ये सब मेटेलिक बॉडी के साथ है। ये इसकी बैक साइड है जिसके ऊपर भी आप देख सकते हैं कि Q200 लिखा हुआ है, मॉडल नंबर। ये बैक साइड जो है ये प्लास्टिक के साथ है। ये चीज़ है, ये कीज़ को चेंज करने के लिए, अगर कीज़ साफ़ करनी है इसकी मदद से आपने निकालनी है और चेंज करना है। इस कीबोर्ड के साथ तकरीबन 2 मीटर वायर आती है जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये आप देख सकते हैं कि अगर आप गेमिंग कर रहे हैं और खिंचाई डल जाए तो इससे ये टूटती नहीं है। स्मूथ और स्ट्रॉन्ग केबल है। ये इसकी डिज़ाइनिंग है। डिज़ाइनिंग के अंदर आप देख सकते हैं, ये देखें टोटल मेटल के साथ डिज़ाइनिंग है। बहुत खूबसूरत लुक दी हुई है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर लोगो लगा हुआ है। इसकी हर की बहुत ही ज़बरदस्त है। क्लिक इसकी बहुत स्मूथ और फास्ट है, ये आप देख सकते हैं। ये नीचे इसकी हर क्लिक के नीचे आप देख सकते हैं। ये टोटल RBG है। इसके अंदर जो है कलर लाइट्स हैं। अभी मैं आपको वीडियो के अंदर लाइटिंग का इसका कंट्रास्ट चेक करवाता हूँ। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड Q200 आपके सामने हमने अभी ऑन किया है। इसके अंदर आप देख सकते हैं RBG 7 कलर लाइट है। ये फंक्शन की का ऑप्शन है। इसके साथ आप इसकी लाइट के इफेक्ट चेंज भी कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये देखें इसके अंदर मुख्तलिफ ऑप्शन है। ये देखें, ये दूसरी लाइटिंग आ गई है। कैमरे के साथ लाइटिंग है, इस वजह से जो है आपको इसकी 7 कलर लाइट जो है वो कम नज़र आ रही है। ये आप देखें, ये इसमें एक नया स्टाइल है। ये देखें, इसके अलावा इसके अंदर एक ख़ास बात है कि जिस भी की को आप पुश करेंगे वो रोशन होगी। जिस तरह ये देखें, ये मैं J पुश किया है तो J रोशन हुआ है, 9 पुश किया है 9 रोशन हुआ है। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये टॉप के ऊपर यहाँ पर भी LED है, नम लॉक ऑन ऑफ की LED है, कैप्स लॉक ऑन ऑफ की LED है, प्रिंट स्क्रीन की LED है। ये आप देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आप इसको गौर से देखें। इसके अंदर इफेक्ट हैं 7 लाइट के, ये देखें। ये देखें, ये टोटल लाइट है। ये आप यहाँ पर देखेंगे टोटल बटन्स के अंदर LED नस्ब है RBG। ये आप देख सकते हैं निचली साइड से भी बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ डिज़ाइन की हुई है कंपनी ने। मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड Q200 की जो गेमिंग परफॉर्मेंस है बहुत आउट क्लास है। PUBG गेम इसके ऊपर बहुत ही स्मूथ वर्किंग होती है। इसके अलावा और भी बहुत सी गेम्स हैं जिनके ऊपर इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही आउट क्लास है। इसकी जो प्राइस है वो 4500 रुपये है। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो हो सबसे पहले दोस्तों के साथ शेयर हो। इसके अलावा जो दोस्त इसको ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में भी रब्ता कर सकते हैं, मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। मेरे हर वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।